अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, खुश आमदीद कहता हूँ अपने यूट्यूब चैनल फ़ज़ल अमीन ऑटो में। गाड़ी हमारे पास मौजूद है, ऑटो ट्रांसमिशन गाड़ी है, टोयोटा कोरोला न्यू मॉडल। और कार कस्टमर कंसर्न में बयान करता चलूँ कि भाई इंजन में आवाज़ गैर मयारी पैदा हो चुका है। तो हमने डायग्नोज़ किया तो पता चला कि भाई गैर मयारी जो पेट्रोल है वो डला हुआ है इसमें, और जो ईरानी पेट्रोल आता है स्मगल होके, तो उसमें जो है इंजन में काफ़ी नॉकिंग का इशू आता है और काफ़ी आवाज़ जनरेट होता है इंजन से। जो पिस्टन के कनेक्टर राड हैं, क्रिंक वगैरह, और काफ़ी नुकसान भी पहुंचता है नॉकिंग से। तो आप कोशिश किया करें कि पेट्रोल अच्छे से अच्छे पेट्रोल पंप से डलवाएं, और अगर साइडों पे हो कोई पंप वगैरह तो फिर आप ये करें कि जो आम पेट्रोल है इसके साथ हाई ऑक्टेन मिक्स डाला करें। तो उससे ये होगा कि भाई इंजन को नुकसान भी नहीं पहुँचेगा, नॉकिंग का इशू भी नहीं आएगा, और नॉकिंग बहुत ही ख़तरनाक साबित होता है इंजन के लिए। तो ये वीडियो नॉकिंग के हवाले से शेयर करनी थी, मैंने ज़रूरी समझा इसको कि शेयर करें आपके साथ इस तरह की वीडियो।